अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ सैयद हसनैन शाह। एक बार फिर आपकी खिदमत में एक और नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज जो हम वीडियो देखने वाले हैं उनके वीडियो चैनल का नाम है वायरल फुटेज इम्तियाज़ और उनकी वीडियो का टाइटल है लाउड ट्रेन हॉर्न विथ 2 गर्ल्स। और उनकी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली इनके चैनल पर जा सकते हैं और इनके चैनल को विज़िट कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, वीडियो को देखते हैं कि ये वीडियो में क्या कर रहे हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओ खैर, बेचारे को औंधे मुंह गिरा दिया पड़ा हुआ। No. No. परेशान कर दिया है बेचारे को। तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। बहुत ही मज़ेदार थी, बहुत ही मज़ा आ रहा था। हार्न बजा कर लोगों को जो है ना परेशान कर रहे थे और वो बेचारा तो औंधे मुँह ही गिर गया था। तो नाज़रीन, उम्मीद है ये आपको वीडियो पसंद आएगी। तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और जो है ना चैनल को सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। नाज़रीन, मिलते हैं अगली वीडियो में, एक और नई रिएक्ट की वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।